Hello students, so I hope you all are good. So today this is the first lecture of your immunology section A of paper 1. Okay, so today we'll be dealing with the basics of immunology and the difference between innate and adaptive immunity. Okay, the detail of innate and adaptive immunity and the difference between both. So जो हमारा वो टॉपिक है अबाउट द वेरियस डिस्कवरीज डन बाय द साइंटिस्ट दैट वील डिस्कस एट द एंड. जब हम सारे एस्पेक्ट्स वील गेट थ्रू, जब हमें एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा ऑफ ऑल द एस्पेक्ट्स, तो उसके बाद वील स्टडी व्हाट ऑल एस्पेक्ट्स हैव बीन डिस्कवर्ड बाय व्हाट साइंटिस्ट. ओके, सो लेट स्टार्ट विद आर टुडेज टॉपिक. सो वॉट इज इम्यूनोलॉजी? सो इम्यूनोलॉजी, यू नो, इम्यूनो प्लस लॉजी. Okay, so first word immuno, the word immunity which was derived from later word immunis, which means to be free. So the word immuno, it has been derived from the word immunity, which is derived from word Latin word immunis. Okay, so and the logi, you all know logi is the study. So immunology, it is the study of our immune system, the various components of our immune system and the mechanism by which our immune system functions to eradicate or to destroy the foreign organisms. Okay, so it is the branch of biomedical science that deals with the response of an organism to antigenic challenge and its recognition of what is self and what is not. So what is antigenic challenge? What do we mean by antigen? Antigen is the foreign organism. Whatever foreign organism which is non-self to our body, it is termed as antigen. Okay, and the other part of the definition, that it's recognition of what is self and what is not. So what do we understand by this? तो क्या होता है, देखो जो हमारे इम्यून सिस्टम के सेल्स हैं ना, सो हाउ डू दे फंक्शन? इम्यून सिस्टम के जो सेल्स हैं वो क्या करते हैं, जो भी एंटीजन है या जो भी मॉलिक्यूल है जिस जो उन्हें डिस्ट्रॉय करना है, उसके सर्फेस पे देयर आर सर्टेन मार्कर्स और सर्टेन स्ट्रक्चर्स जिन्हें हम एपिटोप्स बोलते हैं. ओके, उसके सर्फेस पे जो भी कुछ मार्कर्स या स्ट्रक्चर होते हैं, तो हमारे इम्यून सिस्टम का सेल्स रिकग्नाइज दोज मार्कर्स एंड देन जो भी इफेक्टर फंक्शंस होते हैं इन ऑर्डर टू इरेडिकेट द इन्फेक्शन that are performed. Okay, so जो हमारे immune cells होते हैं, it has the ability of recognizing what is self and what is non-self. It only interacts with the marker present in the surface of non-self molecules or foreign molecules. Okay, जो हमारे self molecules होते हैं उनके जो surface पे surface markers present हैं, it do not interact with it or it do not identify it as the foreign molecule. Fine. Okay, and it deals with the immunology, it deals with the defense mechanism including all physical, chemical and biological properties of the organism that help it to combat its susceptibility to foreign organisms or materials. Fine. So here are some important definitions. First one is immunity, which is, what is immunity? It is the capability of multicellular organisms to resist harmful microorganisms from entering its body. Okay, and immunity, it involves both specific and non-specific components. So what do we understand by specific and non-specific components? तो जो हमारा immune system का components हैं, स्पेसिफिक मतलब जैसे कोई भी फॉरेन मॉलिक्यूल और फॉरेन मॉलिक्यूल, ओके, नॉन सेल्फ और फॉरेन मॉलिक्यूल, वेन एवर इट एंटर्स आवर बॉडी, तो क्या होगा? देर आर टू लाइन ऑफ इम्यून डिफेंसेस. ओके, वन इज स्पेसिफिक. स्पेसिफिक मतलब कोई भी फॉरेन मॉलिक्यूल आया तो उसके स्पेसिफिक एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ सेल विल इंटरैक्ट विद इट इन ऑर्डर टू रिमूव द इन्फेक्शन. जो भी सेल उसके साथ इंटरैक्ट करेगा, इट इज स्पेसिफिक टू इट, मतलब कि वो सेल सिर्फ उसी फॉरेन ऑर्गेनिज्म के साथ इंटरैक्ट कर रहा है. लाइक यू हैव सीन एंजाइम्स में जो हमारा लॉक एंड की मैकेनिज्म होता है, इट इज़ स्पेसिफिक काइंड ऑफ मैकेनिज्म. हर एक पर्टिकुलर सबस्ट्रेट के लिए एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ एंजाइम होता है विच इंटरैक्ट्स विद इट. ओके, सो दिस इज हाउ स्पेसिफिक पार्ट ऑफ आर इम्यून सिस्टम इट वर्क्स. ओके, and the other one, the non-specific components. So these components of immune system, they act irrespective of the type of the foreign molecule. किसी भी type का foreign molecule will enter, ये cells क्या होंगे, they will respond in the same manner. Fine.
Okay, then the immune system. So the immune system is a complex of defense system and physiological function that is to prevent infections, eradicate established infection and self and non-self discrimination. So the first function kya hota hai inka ki infection ho hi na, to prevent infection. And if infection occurs, so the second function is to eradicate the established infection. And third one, which we just discussed, is self and non-self discrimination. So that कि जो हमारे सेल्फ सेल्स हैं, जो हमारे बॉडी के अपने सेल्स हैं, ऑटो सेल्स हैं, इन्हें वो इनके अगेंस्ट नो एक्शन इज टेकन बाय द इम्यून सिस्टम. सो देर आर सर्टेन डिसऑर्डर्स जिन्हें हम बोलते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स. सो व्हाट आर दीज ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स? यही चीज, जब हमारे जो इम्यून सिस्टम के कॉम्पोनेंट्स होते हैं, वेन दे आर अनेबल टू डिस्टिंग्विश बिटवीन सेल्फ एंड नॉन सेल्फ, एंड इट स्टार्ट्स अटैकिंग अपने सेल्फ सेल्स. बॉडी के ओन सेल्स को जब अटैक करना शुरू कर देता है इम्यून सिस्टम, तो उस जो वो डिसऑर्डर्स होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स. ओके, एंड द अदर फंक्शन ऑफ इम्यून सिस्टम इज, ओके, द इम्यून सिस्टम, इट इज़ द कलेक्शन ऑफ सेल्स, टिश्यूज एंड मॉलिक्यूल्स दैट मीडिएट्स रेजिस्टेंस टू इन्फेक्शन. दैट इज ऑल द कंपोनेंट्स ऑफ आर इम्यून सिस्टम. ओके, इम्यून रिस्पॉन्स. सो हाउ डू वी डिस्क्राइब एन इम्यून रिस्पॉन्स? इट इज द कोऑर्डिनेटेड रिएक्शन ऑफ दीज सेल्स एंड मॉलिक्यूल्स टू इन्फेक्शियस माइक्रोब्स. दैट हाउ द सेल्स एंड मॉलिक्यूल्स एंड ऑल द कॉम्पोनेंट्स ऑफ आर इम्यून सिस्टम, हाउ दे फंक्शन, वट ऑल मैकेनिज्म, वट ऑल प्रोसेस डू दे गो थ्रू इन ऑर्डर टू रिमूव द इन्फेक्शन दैट इज कॉज्ड बाय द फॉरन ऑर्गेनिज्म. सो वो जो सारे पाथवेज हैं, दैट कम्स अंडर इम्यून रिस्पॉन्स. ओके, immunology, it is the study of immune system and its response to invading pathogens. We have already discussed this. Antigens, the substance that is recognized by the cells and molecules of the immune system and to which the system responds. In short, jo bhi foreign molecule hai, jis jo hamare immune system ko activate kar raha hai, that is antigens. Okay. So the two types of immune system or the two lines of immune system that are innate and adaptive immune system. So what is innate immune system? तो innate immune system क्या है? As the term जो हम normally हम animal behavior में भी पढ़ते हैं, innate behavior और adaptive behavior, तो वही meaning है यहाँ भी. innate immune system, the immune system जो हमारे अंदर present है from birth. Okay, that is innate immune system. और adaptive immune system क्या होता है? adaptive immune system, it gets activated जब भी हमारा कोई foreign molecule enters our body, तब हमारा adaptive immune system develop होता है. okay, after interaction with a foreign molecule. okay, so here in this chart we can see that immunity, it is divided into innate and acquired. acquired or adaptive immune system, that is the same thing. okay, so innate, it is inborn. And the acquired immune system, they have characterized it further into active and passive immune system. And both of these are further classified into natural and artificial. So this in detail we'll study abhi thodi der mein jab hum adaptive immune system padhenge. Okay, so firstly let's see what is innate immune system. Innate immune system ko hum kya karte hain, thoda detail mein padh lete hain. So it is natural, native, non-specific immunity. Natural or native, that is, it is present in us from the time of birth, and it is non-specific immunity. As I just told you, that it is not specific to the foreign organism that is invading our body. It functions more or less the same way for a same class of organisms. Okay, so it is the first line of defense present in healthy individuals. What do we mean by first line of defense? So what happens whenever a pathogen or a microbe, it infects our body? So the first immune system that gets activated is innate immune system, and later the adaptive immune system gets activated. So that's why it is the first line of defense. It is non-specific. The resistance is static. It does not improve with repeated exposure. Okay, so क्या होगा जब first time a certain pathogen has attacked us? Okay, तो और इम्यून सिस्टम, द इनेट इम्यून सिस्टम, इट हैज़ एक्टिवेटेड इन ऑर्डर टू रिमूव द इन्फेक्शन. ठीक है, अब दोबारा अपॉन सब्सिक्वेंट एक्सपोजर ऑफ द सेम पैथोजन, उसी अगर वही पैथोजन हमें क्या करेगा, दोबारा इन्फेक्ट करेगा, तो दूसरी बार भी जो द इंटेंसिटी ऑफ इनेट इम्यून सिस्टम, जो इनेट इम्यून सिस्टम का इंटेंसिटी होगा अपना एक्टिवेशन का, या इन ऑर्डर जो भी रिमूव करने का फॉरेन मॉलिक्यूल को, जो इंटेंसिटी होगा दैट विल रिमेन सेम. हर बार वो सेम इंटेंसिटी से काम करेगा. ओके, फर्स्ट टाइम जिस डिग्री का एक्टिवेशन हुआ था, अगर दूसरे बार वही पैथोजन हमें इन्फेक्ट करता है, तो सेम डिग्री ऑफ एक्टिवेशन
विल अकर. सो दिस मीन्स इट इज़ स्टैटिक, कि ऐसा नहीं है कि अपॉन सबसीक्वेंट एक्सपोजर ऑफ द सेम पैथोजन इसका जो डिग्री ऑफ एक्टिवेशन है, जो इंटेंसिटी ऑफ इननेट इम्यूनिटी है, इट गेट्स इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड. ओके, अदर वन इज देयर इज नो मेमोरी ऑन सबसीक्वेंट एक्सपोजर्स. सेम मतलब कि फर्स्ट टाइम जब हमारा एक्सपोजर हुआ, तो फर्स्ट टाइम अगर कोई पैथोजन हमें एक्सपोज हमें इन्फेक्ट कर रहा है, सो इट इज़ न्यू टू आवर बॉडी. ठीक है, तो इननेट इम्यूनिटी के लिए क्या होता है ना, कि अगर सबसीक्वेंट एक्सपोजर भी हो रहा है, सेकेंड टाइम भी इट उसके लिए वो जो इन्फेक्टिंग ऑर्गेनिज्म है या पैथोजन है वो न्यू ही रहता है. इननेट इम्यूनिटी के पास कोई मेमोरी डेवलप नहीं होती है उस पर्टिकुलर पैथोजन की. ओके, सो देयर इज नो मेमोरी ऑन सबसीक्वेंट एक्सपोजर्स. इट reacts or it gets activated in the same manner on every new exposure of the same pathogen. ठीक है, innate immunity includes soluble chemicals. So these are the various components of immune immunity. जो innate immunity जो हम क्या करेंगे detail में बाद in our subsequent classes we'll discuss. Okay, these are complement, fibronectin, interferons and various cells like NK natural killer cells, PMN, monocytes, macrophages. These cells they show phagocytosis and eosinophils. Okay, detail में हम इन्हें पढ़ेंगे in subsequent classes. Now barriers of the innate immune system. Okay, so what all barriers do innate immune system provide? How does it hinders the entry of the foreign molecule? Okay, so the first one is physical or anatomical barrier. So what are the types of physical or anatomical barrier? First one is tight junction, jo bhi hamara skin ka epithelial layer hai. So the junction that is present between the epithelial cells, the tight junction, it prevents the foreign molecule or the pathogen from entering our skin. Okay, so in the epidermal skin layer it is waterproof and it blocks UV. Okay, so that is the tight junction that is present in the epithelial cells of our skins. Then the next one is subcutaneous glands. Okay, that is present in the dermis beneath our skin, beneath our epithelial layer. Okay, and it contains fatty acid maintaining a pH of 3 to 5. Ki agar koi bhi pathogen if it breach the epithelial layer, to niche jo subcutaneous glands hain wo kya maintain kar, wahan kya hai ek pH of 3 to 5, which is slightly acidic pH is maintained which is जहाँ पे क्या होगा, सर्वाइवल ऑफ वेरियस पैथोजन इट बिकम्स डिफिकल्ट. ओके, देन म्यूकस मेम्ब्रेन्स आर प्रेजेंट जहाँ जहाँ से थ्रू वेरियस एंट्रीज ऑफ आर बॉडी, वहाँ क्या होता है, म्यूकस मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट विच ट्रैप्स द माइक्रोब्स. द सेकेंड वन इज मैकेनिकल रिमूवल. सो फर्स्ट इज जो म्यूकस हमारा प्रेजेंट है म्यूकस मेम्ब्रेन में, जैसे रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट में है और हमारा GI ट्रैक्ट में है. ठीक है, तो जो म्यूकस प्रेजेंट है वॉट इट डज, इट traps the microbes and attachment prevention by the mucus. तो microorganism trapping and attachment prevention by the mucus. तो जो भी mucus present होता है हमारी mucus membranes में, जो वो mucus release करती हैं, so what it does, it traps the microorganism और वो हमारी body के अंदर, it prevents the microorganism to enter into our body. Now cilia is present in, जैसे आप देखो हमारे रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट के पैसेज वे में सीलिया इज प्रेजेंट. ओके, तो सीलिया इट व्हाट इट डज, इट प्रोपेल्स द म्यूकस एंड ट्रैप माइक्रोब्स टुवर्ड्स द साइट ऑफ रिमूवल. तो जो भी म्यूकस में जो भी बैक्टीरियाज आर प्रेजेंट, जो भी पैथोजेंस आर प्रेजेंट, वट एवर पैथोजेंस आर प्रेजेंट इन द म्यूकस, तो सीलिया क्या करेगा, थ्रू इट्स बीटिंग इट रिमूव्स दोज पैथोजेंस. ओके, थर्ड वन इज कफ एंड स्नीज रिफ्लेक्स. तो कफ एंड स्नीजिंग से क्या होता है कि अगर हमारे पैसेज वे में, रेस्पायरेटरी पैसेज वे में अगर हमारा कोई भी पैथोजन इज एंट्रैप्ड, तो कफ और स्नीजिंग से क्या होगा, इट कम्स आउटसाइड द बॉडी थ्रू द प्रेशर. जो भी हमारा कफिंग और स्नीजिंग में लगता है, उस प्रेशर के साथ व्हाट हैपेंस, द पैथोजन इट कम्स आउटसाइड आवर बॉडी. ओके, द नेक्स्ट वन इज वॉमिटिंग एंड डायरिया. अगर कोई भी पैथोजन इट गेट्स एंट्रैप्ड इन आर GI ट्रैक्ट, तो क्या होगा, जो भी अगर कुछ इन्फेक्शन से हमें डायरिया या वॉमिटिंग होगा, तो अलॉन्ग विद द सीक्रीशन, अलॉन्ग विद द एक्सक्रीटेड मटीरियल क्या होगा, द पर्टिकुलर पैथोजन इट इज एक्सपेल्ड आउट फ्रॉम द बॉडी. ओके, द नेक्स्ट वन इज फ्लशिंग ऑफ बॉडी फ्लूइड्स. जो हमारे बॉडी फ्लूइड्स होते हैं, जैसे टीयर्स, यूरिन, सलाइवा, स्वेट, इट ऑल्सो फ्लश माइक्रोब्स फ्रॉम द बॉडी. अगर आईज में कहीं कोई माइक्रोब इज एंट्रैप, तो टीयर्स के साथ व्हाट हैपेंस, दैट पर्टिकुलर माइक्रोब्स इट फ्लशेज आउट फ्रॉम द बॉडी. सिमिलरली विद स्वेट एंड स्वेट, यूरिन एंड सलाइवा. ओके, एंड ऑल्सो सर्टेन बैक्टीरियासाइडल या सर्टेन एंजाइम्स एंड सर्टेन इम्यूनोग्लोबुलिन्स, कुछ एंटीबॉडीज आर प्रेजेंट इन दीज सीक्रीशंस विच हेल्प इन द रिमूवल और एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ द पैथोजन. ओके,
द नेक्स्ट वन इज़ फिजियोलॉजिकल बैरियर्स. सो फर्स्ट थिंग टेम्परेचर, जो हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है, वॉट इट डज इज स्लोस डाउन द ग्रोथ ऑफ सम पैथोजेंस. ओके, और उनका क्या होगा, इनका सर्वाइवल बिकम्स टफ. द नेक्स्ट वन इज़ पीएच. तो जो हमारा स्टमक है या वेजाइनल पीएच है, इट इनहिबिट्स द माइक्रोबियल ग्रोथ. स्टमक में यू नो द पीएच इज़ एसिडिक. ओके, तो वहाँ क्या होगा, जो माइक्रोबियल ग्रोथ होती है, इट इनहिबिट्स द माइक्रोबियल ग्रोथ एंड किल्स द माइक्रोब देयर एंड देन, और उसे बाकी पूरी बॉडी में हमारे स्प्रेड नहीं होने देगा. ओके, नाउ केमिकल बैरियर्स. सो द फर्स्ट वन इज़ लाइसोजाइम. अगेन आई टोल्ड यू, बैक्टीरियासाइडल एंजाइम विच इज सीक्रेटेड बाय द सेल्स एंड इट इज़ फाउंड इन टेयर्स एंड एट द म्यूकोसल सर्फेस. सो दिस लाइसोजाइम एंजाइम, ये क्या करेगा, हमारे जो म्यूकोसल सर्फेस हैं, एंट्री में ही जो सर्फेस म्यूकोसल सर्फेस हैं, तो वो क्या करेगा, वहीं पे थ्रू द बैक्टीरियासाइडल एंजाइम दैट इज प्रेजेंट इन द म्यूकस, वहीं पे इट डिस्टर्ब्स द पैथोजन. ओके, अदर देर आर सर्टेन अदर केमिकल्स दैट आर लेक्टोपेरोक्सिडेज विच इज ऑल्सो प्रेजेंट इन म्यूकोसल सीक्रीशन एंड इट स्टिमुलेट्स द सेल टू प्रोड्यूस टॉक्सिक रेडिकल्स विच इन टर्न डिस्ट्रॉय द पैथोजन. ओके, देन क्रिप्टिडिन्स एंड अल्फा डिफेंसेंस विच आर प्रेजेंट एज एट द बेस ऑफ क्रिप्ट सेल्स इन द स्मॉल इंटेस्टाइन एंड इट डैमेजेस द सेल मेम्ब्रेन ऑफ द इन्वेडिंग पैथोजन. Similarly, beta defensins and surfactant proteins, A and D, you know, surfactant proteins, they are present in lungs and it functions as opsonin. So, opsonin क्या करता है, जो भी हमारे phagocytic cells होते हैं उनकी activity को वो enhance कर देता है. तो ये जो भी surfactant protein है, ये क्या करेगा, phagocytic cells की activity को enhance करेगा और phagocytic cells which will in turn function in the destruction of the invaded pathogen. Okay. तो जो हमारा इनेट इम्यून रिस्पॉन्स है, हाउ इट रिड्यूसेस द, हाउ इट प्रिवेंट्स आवर बॉडी फ्रॉम द इन्फेक्शन, व्हाट ऑल फंक्शंस डज इट परफॉर्म. फर्स्ट इज इट लिमिट द स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन. ओके, कि अगर किसी एक साइट पे इन्फेक्शन होता है, सो इट ट्राइज टू रिमूव द इन्फेक्शन देन एंड देयर, कि उसी जगह पे जाके जितने भी हमारे इम्यून सेल्स हैं, फिर इनेट इम्यूनिटी के जो भी कंपोनेंट्स हैं, दे ट्राई टू इरेडिकेट द इन्फेक्शन एट दैट पर्टिकुलर स्पॉट एंड प्रिवेंट इट फ्रॉम द स्प्रेड. ओके, सेकेंड इज इट लिमिट्स द डिग्री ऑफ टिश्यू डैमेज जो है वो कम से कम हो. थर्ड इज इट एलिमिनेट एनी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, द माइक्रो ऑर्गेनिज्म दैट हैज एंटर्ड इट ट्राइज टू एलिमिनेट इट और किल इट. एंड द फोर्थ वन इज इट रिपेयर द डैमेज टिश्यू. Okay, so the other line of defense that innate immunity show is it shows by inflammation. The hallmark sign of inflammation, ki agar hume pata chale ki kisi ek particular site pe inflammation hai, to what all signs are seen in that particular site? पेन होता है, रेडनेस होता है, जिसे हम इराइथिमा भी बोलते हैं, स्वेलिंग होता है विच इज़ नोन एज एडिमा, एंड हीट इज पर्टिकुलर प्रोड्यूस एट दैट पर्टिकुलर रीजन जहाँ भी हमारा क्या हो रहा है, इन्फ्लेमेशन हो रहा है. ओके, सो इन्फ्लेमेशन अगेन, जैसे हमारा सारे इननेट इम्यूनिटी के जितने भी कॉम्पोनेंट्स हैं, दे आर नॉन स्पेसिफिक इन नेचर. सिमिलरली जो हमारा इन्फ्लेमेशन है, ये भी क्या होगा, नॉन स्पेसिफिक. ओके, तो हेयर विद द हेल्प ऑफ दिस डाइग्राम इट इज शोन कि इन्फ्लेमेशन होता कैसे है. ओके, सो हेयर यू कैन सी इन द फर्स्ट पैनल, दिस पैनल, इसमें क्या है, इट इज़ हेल्दी स्किन विच इज़ नॉट इन्फ्लेम्ड. तो यहाँ ये क्या है, दिस इज़ द ब्लड कैपिलरी जिसमें हमारे WBCs प्रेजेंट हैं, RBCs प्रेजेंट हैं, एंड हेयर दिस इज़ द इफेक्टर सेल विच इज़ प्रेजेंट बीनीथ द स्किन. ओके, इन द कनेक्टिव टिश्यू दिस इफेक्टर सेल इज प्रेजेंट. ओके, इफेक्टर सेल इज द सेल कॉम्पोनेंट ऑफ द इनेट इम्यूनिटी. सो वेन एवर देयर इज अ टिश्यू डैमेज, जब भी टिश्यू डैमेज क्या होगा, कोई टिश्यू डैमेज हुआ एंड दीज बैक्टीरियाज, दीज रेड रॉड लाइक बैक्टीरियाज यू कैन सी, वेन एवर टिश्यू डैमेज अकर्स एंड द बैक्टीरियाज इट ब्रीच द सर्फेस, तो क्या होगा, द इफेक्टिव सेल्स, द बैक्टीरिया इट विल इंटरैक्ट विद दीज इफेक्टिव सेल्स एंड साइटोकाइंस आर प्रेजेंट. ओके, साइटोकाइंस दे आर केमिकल मैसेंजर्स, सो साइटोकाइंस आर produced by these effector cells. So these cytokines, what they does, they interact with this blood capillary ka layer, with these endothelial cells, and it causes, first thing, pehle to aap dekho, the diameter of the blood capillary, it has increased. And it makes the endothelial cells, the blood capillary permeable. For अब देखो यहाँ क्या हुआ, blood capillary has become permeable cytokines ke action se, and fluid and proteins, they are being extravasated from the blood vessels to the tissue.
ओके यहाँ से फ्लूइड एंड प्रोटीन्स आर गेटिंग एक्सपोर्टेड एंड देन दीज फ्लूइड एंड प्रोटीन्स दीज कॉम्पोनेंट्स ऑफ द इम्यून सिस्टम इट फंक्शंस इन डिस्ट्रक्शन ऑफ द इन्वेडेड पैथोजन. ओके सो द इन्फेक्टेड टिश्यू देन द इन्फेक्टेड टिश्यू इन टर्न्स इट बिकम्स इन्फ्लेम्ड. इन्फ्लेम्ड क्यों हो रहा है? सॉरी द इन्फेक्टेड टिश्यू इट बिकम्स इन्फ्लेम्ड विच कॉज रेडनेस. ठीक है, रेडनेस क्यों हो रही है? बिकॉज ऑफ द इंक्रीज इन द डायमीटर ऑफ दिस ब्लड वेसल रेडनेस होती है एंड स्वेलिंग ऑल्सो अकर्स विच इन टर्न कॉजेज हीट एंड पेन. फाइन, सो दिस इज हाउ इन्फ्लेमेशन फंक्शंस. इन्फ्लेमेशन में बेसिकली क्या हो रहा है, जो भी अफेक्टेड सेल हमारा टिश्यू में प्रेजेंट है इट इज प्रोड्यूसिंग साइटोकाइंस विच इंटरैक्ट विद द ब्लड वेसल्स ब्लड कैपिलरीज और जो एंडोथीलियल सेल्स हैं देन दे बिकम परमिएबल टू द फ्लूइड प्रोटीन्स एंड वेरियस सेल्स ऑफ द इम्यून सिस्टम. तो जो ये सेल जो भी ये कॉम्पोनेंट्स ऑफ इम्यून सिस्टम है इट गोज टू द इफेक्टर साइट और वहाँ इट फंक्शंस इन द डिस्ट्रक्शन ऑफ द इन्वेडेड पैथोजन. ओके, फाइन. नाउ द सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस इट इज द एडेप्टिव सिस्टम. तो सबसे पहले तो हमारा क्या होगा, इननेट इम्यूनिटी विल गेट फंक्शन बट आफ्टर अ सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम जब इननेट इम्यूनिटी इज ओवरवेलम्ड उसके बाद हमारा जो सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस आता है दैट इज अडेप्टिव इम्यून सिस्टम. ठीक है, सो इफ माइक्रोब्स दे डू ब्रीच एपिथीलियन एंटर द टिश्यू और सर्कुलेशन में अगर आ जाते हैं सो देन दे आर अटैक्ड बाई फेगोसाइट्स एंड स्पेशलाइज लिम्फोसाइट्स और एंड प्लाज्मा प्रोटीन्स. तो यहाँ पर फिर उसके बाद हमारा क्या आएगा, अडेप्टिव इम्यूनिटी विल कम इन टू फंक्शन. ओके, so the various properties of adaptive immunity let us discuss first. so it is the second line of defense क्योंकि पहले क्या है, innate immunity ने function किया and after a particular point of time हमारा जो है adaptive immunity gets activated. so that's why it is the second line of defense. okay, it is activated once the innate immune system has been overwhelmed. okay, जब innate immunity system के जो components हैं they have performed their function तो उसके बाद हमारा adaptive immune system it gets activated. it is specific to the infected or non-self agents. now the adaptive immunity के भी जो भी components हैं जो भी cells हैं they are specific to the infecting organism or to the pathogen. that is एक particular kind of pathogen के लिए एक ही type of cells will get activated. there is a diversity of cells. ठीक है, adaptive immune system जो है उसमें जो भी हमारे cells present होते हैं वो बहुत diverse हैं. that is there are different kind of cells for different kind of pathogens and whatever pathogen enters into our body उसके according the cells which are specific to it they gets activated. okay, third is it can store the information about the invader as memory to show an enhanced response to subsequent challenges. that is it has memory. तो क्या होता है, जैसे first exposure किसी एक pathogen के साथ हुआ और हमारा क्या हुआ, adaptive immune system got activated. ठीक है, तो adaptive immune system जब activate होगा तो ये दो तरह के cells produce करता है. पहला तो ये effector cells produce करता है. effector cells क्या करेंगे, through various mechanism it will help in killing removal or destruction of the pathogen. और ये जो दूसरे type के cells produce करता है that is the memory cells which is again specific to the particular pathogen. ठीक है, memory cells बने and it gets stored in our body. ठीक है, अब क्या होगा जब subsequent infection होगा उसी pathogen का, जब दोबारा वो pathogen हमारी body में enter करेगा तो जो पूरा process है of developing the of producing the cells or components specific to that particular pathogen वो process हमारा क्या हो जाएगा, erase हो जाएगा. अब क्या होगा, जो हमारे memory cells है सीधे वो attack करेंगे. ठीक है, तो in this sense ये क्या है, fast भी है, it develops, ये क्या है, ये रैपिड एक्शन भी दिखाएगा. मतलब अपॉन सब्सिक्वेंट जो दोबारा इन्फेक्शन अगर सेम पैथोजन से है तो उसमें क्या होगा, रैपिड एक्शन विल बी टेकन बाय द अडैप्टिव इम्यूनिटी. सो इट हैज़ मेमोरी. ओके, इट डेवलप्स मोर स्लोली एंड मीडिएट्स मोर इफेक्टिव डिफेंस अगेंस्ट इन्फेक्शन. इट डेवलप्स मोर स्लोली, इसीलिए जो हमारा इननेट इम्यून सिस्टम है वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, वो एकदम एक्ट करना शुरू कर देता है. ठीक है, बट द अडैप्टिव इम्यून सिस्टम इट डेवलप्स स्लोली और ये एक पर्टिकुलर सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ही एक्टिवेट होता है एंड इट मीडिएट्स मोर इफेक्टिव डिफेंस अगेंस्ट इन्फेक्शन. ओके, so the adaptive immune system it is often subdivided into two major type depending on how the immunity was introduced. the adaptive immune system basically दो type का होता है, active और passive. चलो हम नीचे वाले इस
टेबल में आ जाते हैं, ठीक है। तो एक तो चलो हमारी नेचुरली एक्वायर्ड इम्यूनिटी हो गई और आर्टिफिशियली एक्वायर्ड इम्यूनिटी हो गई। तो क्या है नेचुरली एक्वायर्ड इम्यूनिटी, इट इज़ अगेन डिवाइडेड इनटू एक्टिव और पैसिव, और आर्टिफिशियली एक्वायर्ड इम्यूनिटी भी क्या है एक्टिव और पैसिव है। तो पहले हम देखते हैं व्हाट इज एक्टिव इम्यूनिटी। तो एक्टिव इम्यूनिटी क्या होती है, द इम्यूनिटी विच इज़ जनरेटेड बाय आर बॉडी इटसेल्फ, ठीक है। जैसे हमें किसी भी पैथोजन ने क्या किया, इन्फेक्ट किया, ठीक है। तो हमारी बॉडी के जो इम्यून सेल्स हैं वो उस पैथोजन को रिकग्नाइज करेंगे एंड देन दे विल प्रोड्यूस, दे विल जनरेट एन इम्यून सिस्टम अगेंस्ट इट, ओके। दे विल जनरेट एन इम्यून रिस्पॉन्स अगेंस्ट इट, सो दैट इम्यून रिस्पॉन्स दैट इज नोन एज एक्टिव इम्यून रिस्पॉन्स, ओके। नाउ व्हाट इज पैसिव इम्यून रिस्पॉन्स, कि हमें इम्यून रिस्पॉन्स क्या है, दैट द इम्यून रिस्पॉन्स हमें रेडिली जनरेटेड इम्यून रिस्पॉन्स हमें प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें हमें क्या होगा एंटीबॉडीज सीधे कहीं दूसरे सोर्स से हमारी बॉडी में अगर एंटीबॉडीज डाल दी जा रही हैं, ओके। तो इसमें क्या है, हमारी बॉडी ने, आर बॉडी डिड नॉट इंटरैक्ट विद द एंटीजन एंड प्रोड्यूस्ड एंटीबॉडी इट्सेल्फ, सीधे रेडिली अवेलेबल एंटीबॉडी हमारी बॉडी को प्रोवाइड कर दी गई है, दैट इज पैसिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यून रिस्पॉन्स, ओके। तो नेचुरली एक्वायर्ड जो है, नेचुरली एक्वायर्ड एक्टिव इम्यून रिस्पॉन्स क्या है, जब हमें हमारी बॉडी में किसी पैथोजन ने इन्फेक्शन किया एंड आर बॉडी प्रोड्यूस्ड एन इम्यून रिस्पॉन्स, तो वो क्या होगा हमारा नेचुरली एक्वायर्ड एक्टिव इम्यून रिस्पॉन्स। नेचुरली एक्वायर्ड पैसिव इम्यून रिस्पॉन्स क्या होता है, तो जब हम फीटस इज प्रेजेंट इनसाइड द यूट्रस, तो जब प्लेसेंटा के थ्रू सर्टेन एंटीबॉडीज दे आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम प्लेसेंटा, थ्रू प्लेसेंटा फ्रॉम द मदर टू द फीटस, सो दैट इज पैसिव इम्यूनिटी, क्योंकि फीटस में क्या है सीधे एंटीबॉडीज ट्रांसफर हो रही है ना, बट थ्रू नेचुरल वे, सो दैट इज पैसिव इम्यूनिटी। नाउ आर्टिफिशियली एक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी क्या होगी, जो हम वैक्सीनेशन कराते हैं या इम्यूनाइजेशन कराते हैं, तो उसमें क्या करते हैं एंटीजन का ही थोड़ा हम एटेन्यूएटेड एंटीजन या किल्ड एंटीजन ही हमारी बॉडी में इन्फेक्ट किया जाता है ना, तो एंटीजन आ रहा है और हमारी बॉडी ने क्या किया इम्यून रिस्पॉन्स, एंटीजन को आइडेंटिफाई किया और उसके अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट किया। तो यहाँ भी क्या हो रहा है, इम्यून रिस्पॉन्स हमारी बॉडी ही जनरेट कर रही है, सो दैट इज़ एक्टिव इम्यून रिस्पॉन्स। बट वाई आर्टिफिशियल, क्योंकि जो एंटीजन है दैट इज़ आर्टिफिशियली बीइंग इंट्रोड्यूस्ड इनटू आवर बॉडी, ठीक है, डेलिबरेटली जो एंटीजन है दैट इज़ बीइंग इंट्रोड्यूस्ड इन आवर बॉडी। नाउ व्हाट इज़ आर्टिफिशियली एक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी, जो पैसिव इम्यूनिटी दैट इज़, जैसे हम प्लाज्मा थेरेपी भी देखें, प्लाज्मा में क्या होता है एंटीबॉडीज आर प्रेजेंट ना, तो जैसे जब भी कभी रेडिली बाहर से किसी ट्रीटमेंट के दौरान जब हमें रेडिली फॉर्म्ड एंटीबॉडीज आर ट्रांसफर्ड इनटू डिजीज इंडिविजुअल, सो दैट इज़ आर्टिफिशियली एक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी, फाइन। सो हेयर यू कैन सी इन दिस डायग्राम द एक्टिव इम्यूनिटी, पहला पैनल अगर आप देखो एक्टिव इम्यूनिटी का, तो यहाँ माइक्रोबियल एंटीजन, वैक्सीन या और इन्फेक्शन, तो क्या है वैक्सीन और इन्फेक्शन, आइदर नेचुरल इन्फेक्शन हो या वैक्सीन लगाई जाए, वैक्सीन इज अटेन्यूएटेड डोज ऑफ द एंटीजन ओनली, अटेन्यूएटेड डोज ऑफ द पैथोजन ओनली, ठीक है। तो वैक्सीन या इन्फेक्शन जो भी होगा आफ्टर डेज और वीक्स क्या है इसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन गई हमारी बॉडी में, ठीक है, एंड इट रिकवर्स, फाइन। तो यहाँ क्या हुआ, हमारी बॉडी ने खुद एंटीबॉडी जनरेट किया, खुद अपने इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट किया, जो भी वेरियस सेल्स ऑफ आर इम्यून सिस्टम दे गॉट एक्टिवेटेड एंड दे जनरेटेड एन इम्यून रिस्पॉन्स, और उसके बाद क्या हुआ रिकवरी ऑफ द इंडिविजुअल हुआ। तो अगेन एज आई टोल्ड यू, जो हम अडेप्टिव इम्यूनिटी में पढ़ते हैं, एज आई टोल्ड यू कि क्या होता है मेमोरी सेल्स फॉर्म हो जाते हैं ना, अगर हमारी बॉडी खुद एक इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट कर रही है तो वो दो टाइप के सेल्स प्रोड्यूस करेगी, एक तो इफेक्टर सेल्स और दूसरा मेमोरी सेल्स, ओके। तो क्या होगा इस टाइप की इम्यूनिटी में, एक्टिव इम्यूनिटी में क्या होगा मेमोरी इज जनरेटेड, क्योंकि हमारी बॉडी ने मेमोरी सेल्स भी प्रोड्यूस कर ली हैं, तो अगर दोबारा वही इन्फेक्शन होता है तो मेमोरी सेल्स विल कम इनटू एक्शन और एक रैपिड एक्शन विल बी टेकन अगेंस्ट द पैथोजन अपॉन सबसीक्वेंट एक्सपोजर। वही जो हमारा तभी वैक्सीनेशन का मतलब क्या है कि हमें एक अटेन्यूएटेड डोज ऑफ पैथोजन हमारी बॉडी में इंट्रोड्यूस किया, हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम एक्टेड ऑन इट एंड इट प्रोड्यूस मेमोरी सेल्स। उस समय तो हमारी बॉडी ने क्या किया उस पैथोजन को, उस पैथोजन के अगेंस्ट इफेक्टेड सेल्स बनाए और उसे इरेडिकेट कर दिया, बट एट द सेम टाइम उसने क्या बनाए मेमोरी सेल्स भी बनाए। तो जब दोबारा इन्फेक्शन होगा थ्रू नेचुरल, उससे जब नेचुरली दोबारा इन्फेक्शन होगा उस पर्टिकुलर पैथोजन का, तो जो हमारा मेमोरी सेल्स प्रोड्यूस्ड हैं ऑलरेडी हमारी बॉडी में उस पैथोजन के अगेंस्ट, वो क्या करेंगे, वो रैपिडली एक्ट करेंगे इन ऑर्डर टू रिमूव द पैथोजन।
एंड स्पेसिफिसिटी, येस, एक्टिव इम्यूनिटी से जो भी हमारा एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगी या अदर सेल्स जो भी हमारे एक्टिवेट होंगे दे विल बी स्पेसिफिक, क्योंकि स्पेसिफिक ही जो हमारा अडेप्टिव इम्यूनिटी है दैट इज स्पेसिफिक इम्यूनिटी होंगी. अब जो पैसिव इम्यूनिटी है, इसमें देखो पैसिव इम्यूनिटी में सीरम, एंटीबॉडीज और सेल्स फ्रॉम इम्यून एनिमल, जो भी हमारा इम्यून एनिमल है, इम्यून एनिमल मतलब जो ऑलरेडी इम्यून है टू दैट पर्टिकुलर पैथोजन. इम्यून है मतलब उसके बॉडी में क्या होगा, उसके सीरम में क्या होगा, एंटीबॉडीज या इफेक्टर टी सेल्स, टी लिम्फोसाइट्स जो हमारे होते हैं दैट विल बी प्रेजेंट इन इट्स बॉडी. ओके, तो किसी भी इम्यून इम्यून इंडिविजुअल की बॉडी से सीरम निकाला, सीरम में एंटीबॉडीज प्रेजेंट होती हैं, सीरम और रेडिली अवेलेबल टी लिम्फोसाइट्स अगर निकाल के इट इज़ ट्रांसफर्ड टू अ डिजीज्ड इंडिविजुअल तो वो क्या होगा, पैसिव इम्यूनिटी होगी. ठीक है, तो इसमें सीरम और ये टी सेल्स हैं. टी सेल्स क्या होते हैं, जैसे हमारा जो अडेप्टिव इम्यूनिटी होता है उसके दो कॉम्पोनेंट्स होते हैं, बी सेल्स और टी सेल्स. बी सेल्स एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं एंड टी सेल्स जो है इट ऑल्सो एक्ट्स इन अ सर्टेन मैनर टू इरेडिकेट और टू डिस्ट्रैक्ट द पैथोजन, जो हम आगे पढ़ेंगे. सो बी सेल्स या तो एंटीबॉडी या टी लिम्फोसाइट्स दे आर टेकन फ्रॉम एन इम्यून एनिमल एंड दीज आर देन ट्रांसफर टू अ नाइव एनिमल. नाइव एनिमल मतलब जिसके विच इज़ नॉन इम्यून टू दैट पर्टिकुलर इन्फेक्शन. ठीक है, तो कोई भी अगर चैलेंज इन्फेक्शन, ये हमने क्या किया, चैलेंज इन्फेक्शन मतलब यहाँ पे पैथोजन इज इंट्रोड्यूस्ड, पैथोजन आया, पैथोजन के बाद उसके अगेंस्ट रेडली अवेलेबल एंटीबॉडी इंट्रोड्यूस की और पर्सन गॉट रिकवर्ड और द एनिमल इट गॉट रिकवर्ड. तो स्पेसिफिसिटी तो होगी भी, होगी ही इस इम्यूनिटी में, पैसिव इम्यूनिटी में. क्यों? क्योंकि ये जो बी लिम्फोसाइट्स हैं और टी लिम्फोसाइट्स हैं ये क्या हैं, अडेप्टिव इम्यूनिटी का पार्ट है एंड इट एक्ट्स इन अ स्पेसिफिक मैनर. बट इसमें क्या होगा, मेमोरी विल नॉट गेट जनरेटेड. वाई? क्योंकि हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम तो एक्टिवेट हुआ ही नहीं है ना, पैथोजन ने इंटरेक्ट किया और रेडिली अवेलेबल एंटीबॉडीज उसमें इंट्रोड्यूस कर दी एनिमल में. तो क्या हुआ, एंटीबॉडी उसने रिएक्ट किया, उसने रिकॉग्नाइज किया पैथोजन को और उसे किल कर दिया. लेकिन हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम तो एक्टिवेट नहीं हुआ ना, तो हमारे पास क्या है, मेमोरी नहीं है, सिर्फ इफेक्टर सेल्स थे जो इंट्रोड्यूस किया और उसने क्या किया, इट किल्ड द इन्फेक्टिंग पैथोजन. बट नो मेमोरी इज जनरेटेड इन केस ऑफ पैसिव इम्यूनिटी. ओके, सो हियर इट इज़ शोन दैट आफ्टर हाउ मच टाइम द वेरियस कॉम्पोनेंट्स ऑफ द इम्यून सिस्टम इट गेट्स एक्टिवेटेड. सो हियर यू कैन सी दैट from 0 to 12 hours innate immunity it is getting activated. Okay, so the components of innate immunity, epithelial barriers, phagocytic cells, complement factors and natural killer cells, they got activated in the time frame 0 to 12 hours. And after 12 hours the adaptive immunity it is getting activated, which is the second line of defense. Okay, so the two kind of cells I told you, the two major kind of cells of adaptive immunity, the B lymphocytes and the T lymphocytes. Okay, so B lymphocytes se ye hamara kya hai, pathogen hai. जो ये है दिस इज द पैथोजन, ये ठीक है. पैथोजन ने किया कि आप ये 20 लिम्फोसाइट आप देख रहे हैं, इसकी सरफेस पे क्या है, एंटीबॉडीज आर प्रेजेंट, दीज आर मेम्ब्रेन बाउंड एंटीबॉडीज. पैथोजन नाउ इंटरैक्टेड विद दिस, स्पेसिफिसिटी होती है ना, तो दिस पैथोजन इट विल बी रिकॉग्नाइज बाय दीज एंटीबॉडीज ओनली. अगर कोई दूसरा बी लिम्फोसाइट है इट विल बी स्पेसिफिक टू सम अदर काइंड ऑफ पैथोजन. ओके, इस बी लिम्फोसाइट्स में जो एंटीबॉडीज अटैच हैं इट विल रिकग्नाइज ओनली वन काइंड ऑफ एपिटोप इज सर्फिस मार्कर ऑफ द एंटीजन. ओके, तो अब क्या हुआ, बी लिम्फोसाइट से ये एंटीजन ने इंटरैक्ट किया विद द मेम्ब्रेन बाउंड एंटीबॉडी जो बी लिम्फोसाइट में की मेम्ब्रेन में बाउंड है, और फिर उसके बाद क्या हुआ, मल्टीप्लीकेशन ऑफ दिस बी लिम्फोसाइट एंड देन दीज मेम्ब्रेन बाउंड एंटीबॉडी, ये क्या होगा, दीज एंटीबॉडीज दे आर सीक्रेटेड इन टू द फ्लूइड. ठीक है, सीक्रेटेड एंटीबॉडीज बन गई. नाउ दीज एंटीबॉडीज दे विल रिकोगनाइज द एंटीजन एंड देन दे विल फर्दर डिस्ट्रक्ट इट. जो भी इसका आगे मैकेनिज्म है वो आप पढ़ेंगे सेक्शन बी में, आई गेस. ठीक है, नाउ द अदर काइंड ऑफ लिम्फोसाइट दैट इज टी लिम्फोसाइट्स. तो टी लिम्फोसाइट्स कैसे एक्शन करते हैं, टी लिम्फोसाइट्स के सर्फेस पे दे आर सर्टेन रिसेप्टर्स जिन्हें हम बोलते हैं TCRs, टी सेल रिसेप्टर्स. ओके, तो ये TCRs ये कैसे फंक्शन करते हैं. ठीक है, तो जो TCRs हैं दे फंक्शन इन कोलैबोरेशन विद द APCs दैट आर एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स. तो हम जैसे हमने बी सेल में देखा, बी सेल ने क्या किया, देखो बच्चों, बी सेल ने डायरेक्टली जो हमारा एंटीजन है उसको रिकॉग्नाइज किया, लेकिन टी सेल एंटीजन को रिकॉग्नाइज नहीं करता है. टी सेल
जो हमारे एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स होते हैं ना, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स जो होते हैं दे इनगल्फ द एंटीजन, और फिर वो अपने रिसेप्टर्स के साथ कुछ पार्ट ऑफ द एंटीजन का एक्सप्रेस करते हैं, और जो टी सेल है इट देन इंटरैक्ट विद द रिसेप्टर्स ऑफ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स एंड फर्दर produces certain factors or whatever mechanism it adopts for the removal of the pathogen. Okay, so here you can see adaptive immunity, it includes humoral and cellular immunity. Humoral immunity, it is produced by antibodies which are produced by B lymphocytes. I told you B lymphocytes when it interacts with the antigen, wo kya karega? Secreted antibody produce karta hai. Humne jaise is figure mein dekha tha, बी लिम्फोसाइट्स ने क्या किया था, एंटीबॉडी को फ्लूइड में सीक्रेट कर दिया था. सो व्हाट इज़ ह्यूमर? ह्यूमर इज़ बॉडी फ्लूइड. तो इसीलिए इस इम्यूनिटी का नाम क्या पड़ा, ह्यूमोरल इम्यूनिटी, क्योंकि इसमें जो हमारे इम्यून इफेक्टर सेल्स हैं दैट आर प्रेजेंट इन द बॉडी फ्लूइड. ओके, सो ह्यूमोरल इम्यूनिटी एंड द अदर वन इज सेल्युलर इम्यूनिटी विच इज़ प्रोड्यूस्ड बाई टी सेल्स. ठीक है, हाउ? सी, एडाप्टिव इम्यूनिटी के दो पार्ट्स हैं, ह्यूमोरल इम्यूनिटी एंड सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी. तो ह्यूमोरल इम्यूनिटी जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, अगेन हम इस डायग्राम के थ्रू देख लेते हैं. दीज आर एक्स्ट्रा सेल्यूलर माइक्रोब्स, जो भी हमारा इन्वेडिंग पैथोजन है. दिस इज अ बी लिम्फोसाइट स्पेसिफिक टू द एपिटोप्स ऑफ दिस एक्स्ट्रा सेल्यूलर माइक्रोब. ये एक्स्ट्रा सेल्यूलर माइक्रोब इट विल इंटरैक्ट विद द रिसेप्टर्स विद दिस बी सेल विद दिस मेम्ब्रेन बाउंड एंटीबॉडी ऑफ बी सेल्स. इसके साथ इसने क्या किया, रिएक्ट किया, इसने इसे रिकोगनाइज किया और बहुत सारे बी लिम्फोसाइट्स बनाए एक ही टाइप के. ठीक है, इसी के क्लोन्स होंगे वो बी लिम्फोसाइट्स, मतलब उनकी जो मेम्ब्रेन बाउंड एंटीबॉडी होगी उनकी भी सेम स्पेसिफिसिटी होगी. और उसके बाद दीज मेम्ब्रेन बाउंड एंटीबॉडीज दे आर रिलीज्ड इन टू द ह्यूमर, दे आर रिलीज्ड इन टू द बॉडी फ्लूइड. अब ये क्या बन गई, सीक्रेटेड एंटीबॉडीज बन गई हैं ये. एंड दीज एंटीबॉडीज दे विल रिकोगनाइज द माइक्रोब, जहाँ जहाँ इसे माइक्रोब मिलेगा बॉडी फ्लूइड में इट विल रिकोगनाइज इट एंड फर्दर परफॉर्म फर्दर एक्शंस फॉर एलिमिनेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर माइक्रोब. ओके, नाउ द अदर वन सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी. सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी कैसे होगी? अब ये हमारा सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी का जो मेजर कॉम्पोनेंट है टी सेल. अब जैसे मैंने आपको बताया कि बी सेल जो है वो क्या करेगा, डायरेक्टली इंटरैक्ट करेगा विद द पैथोजन, लेकिन टी सेल डज नॉट डायरेक्टली इंटरैक्ट विद द पैथोजन. टी सेल क्या करता है, वो इंटरैक्ट करता है विद एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स. तो टी सेल के सर्फेस पर जो रिसेप्टर्स होंगे TCRs, टी सेल रिसेप्टर्स, इट विल इंटरैक्ट विद द रिसेप्टर्स ऑफ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स. जैसे यहाँ हमारे दो टाइप के दिए हैं, फेगोसाइट्स आर द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स, डेंड्राइटिक सेल्स आर ऑल्सो वन काइंड ऑफ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स. तो क्या होगा, दीज देखो आप, डेंड्राइटिक सेल्स और फेगोसाइट्स जो हैं इन्होंने क्या किया है, दे हैव इंटरनलाइज्ड द और फेगोसाइटोज द माइक्रोब. इसने भी इंटरनलाइज कर लिया, इसने भी इंटरनलाइज कर लिया. आप क्या करेंगे, दे विल प्रोसेस दिस माइक्रोब और जो इनके सर्फेस पे कुछ रिसेप्टर्स होंगे, APCs के सर्फेस पे कुछ रिसेप्टर्स होंगे, ये उन रिसेप्टर्स पे प्रेजेंट करेंगे अ पर्टिकुलर पोर्शन ऑफ द माइक्रोब. माइक्रोब का कोई भी एक एपिटोप, इन्होंने माइक्रोब को डिस्ट्रक्ट करके उनका जो एपिटोप है या जो भी पर्टिकुलर कोई सर्फेस रिकोगनीशन पैटर्न है या सर्फेस रिकोगनीशन मॉलिक्यूल है वो उन्होंने एक्सप्रेस किया अपने रिसेप्टर्स पे इन APCs ने. ओके, नाउ द टी सेल रिसेप्टर्स इट विल रिकोगनाइज एंड इंटरैक्ट विद द APC receptor which has a portion of microbe attached to it. ये उसी APC के receptor के साथ T cell receptors interact करेंगे जिसके APC के receptor में क्या होगा, microbe का कोई एक portion attached होगा. Okay, जैसे आप देखो ये इन्होंने इंटरनलाइज किया और फिर प्रोसेसिंग के बाद इसमें इस फिगर में दिखाया नहीं है लेकिन इसके रिसेप्टर पे इसने क्या प्रेजेंट किया होगा, माइक्रोब का कोई पार्ट प्रेजेंट किया होगा. देन दिस टी सेल इट इंटरैक्टेड विद द व्हाट, इट इंटरैक्टेड विद द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल. हियर आल्सो वन अदर काइंड ऑफ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स इज शोन. इट इज इंट्रासेल्युलर माइक्रोब्स विद इन्फेक्टेड सेल्स. ओके, दिस इज इन्फेक्टेड सेल जिसमें क्या है, माइक्रोब इज प्रेजेंट इंट्रासेल्युलर इसके अंदर. इसने भी अपने रिसेप्टर में क्या किया होगा, माइक्रोब का कोई पार्ट इज एक्सप्रेस्ड. ओके, अब देखो दिस टी सेल इट इंटरैक्ट विद द फेगोसाइटोस विद द मैक्रोफेज एंड एक्टिवेशन ऑफ मैक्रोफेज लीडिंग टू माइक्रोबियल किलिंग. तो इसके बाद जो भी इसकी फर्दर पूरा पाथवे होता है ये हम फर्दर क्लासेस में डिस्कस करेंगे. तो उसके बाद क्या होगा, थ्रू दैट पाथवे द मैक्रोफेज इट इज़ एक्टिवेटेड फॉर द किलिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर सेल. और यहाँ इसने क्या किया, इस सेल टी सेल ने
इस एपीसी को ही डिस्ट्रक्ट कर दिया है, लाइसिस ऑफ द जो इन्फेक्टेड सेल था उसका क्या हो गया, लाइसिस हो गया है. फाइन, ओके स्टूडेंट्स, सो दैट्स इट फॉर टुडेज क्लास. बाकी हम अपनी सबसीक्वेंट क्लास में डिस्कस करेंगे. ओके.